हेलो गाइस, मैं दिनेश चंद्र और हमारे पास ये वैगनर गाड़ी आई हुई है। और यहाँ देख सकते हैं ये गाड़ी चली है 1,53,872। और एक बार मैं आपको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ। ये पेट्रोल पे स्टार्ट है, देखिएगा। देखिए पेट्रोल पर स्टार्ट है। और देखिए सीएनजी का जो लाइट है वो ब्लिंक कर रहा है, क्योंकि ये सीएनजी पे नहीं है ना, इसलिए ब्लिंक कर रहा है। सीएनजी शायद इसका बंद किया हुआ है या फिर सीएनजी बीत चुकी है। और देख सकते हैं गाड़ी के अंदर किसी भी प्रकार का मतलब लाइट नहीं है, चेक। और इसमें बहुत ज़्यादा आइडल पर इसका जो जैसे आइडल पे हम स्टार्ट करते हैं ना, तो उसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आ रहा है। और गाड़ी को मैंने चला के टेस्ट किया है, जो इसके हेडवाल हैं वो गए हुए हैं, मतलब जो हेडवाल हैं। और इतना गाड़ी के अंदर पिकअप भी नहीं है और गाड़ी बहुत ज़्यादा हंटिंग कर रहा है आइडल कंडीशन पे। जो इसका इंजन है बहुत ज़्यादा आइडल कंडीशन पे हंटिंग कर रहा है ये। तो एक बार मैं गाड़ी को आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं गाड़ी को स्टेप बाय स्टेप खोलूँगा। तो हम इसका जो टैपिट है ये भी हम इसका चेक करेंगे, क्योंकि टैपिट टाइट होने की वजह से भी ये समस्या आएगी गाड़ी के अंदर। गाड़ी बहुत ज़्यादा दबेगी और दम तोड़ देगी बीच में ना, स्टार्ट रहेगी जब। तो एक बार मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ और फिर मैं आपको दिखा देता हूँ कि आइडल पे कितनी बुरी तरीके से जो इंजन है वाइब्रेशन हंटिंग कर रहा है। तो आपको मैं एक बार गाड़ी स्टार्ट करके दिखा देता हूँ उसका। और ये देख सकते हैं कितने बुरी तरीके से इंजन इसका हंटिंग कर रहा है, वाइब्रेशन कर रहा है यानी। तो गाड़ी हमारी आइडल कंडीशन पे स्टार्ट है। और देखिए मैं इसका एसी चालू करूँगा तो बहुत ज़्यादा करेगा। एक बार गाड़ी का एसी चालू कर, एसी देखिएगा, अभी आपको दिख भी रहा होगा। देखिए अब देखिए कितना ज़्यादा, देखिए एसी जो एसी कंप्रेसर है वो ऑटो कट हो रहा है। तो इसका मतलब ना गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा मिसिंग है। देखिए बंद हो गई गाड़ी। स्टार्ट करो, और स्टार्ट कर, गाड़ी स्टार्ट कर। और भैया ये गाड़ी हमारे पास कंपनी से आई है, मारुति कंपनी से आई है। रेस मत मार। तो ये हरियाणा से आई है हमारे पास। तो अभी हम इसका हेड खोलेंगे, एक एक करके। देख रहे हो ना कितनी बुरी तरीके से इसका सारी चीज़ें सही है। मैं आपको एक बार चेक भी करा दूंगा। इसका इंजेक्टर में करंट भी अच्छा आ रहा है, देखिए ना कितना बुरी तरीके से डेंटिंग कर रहा है ये। तो इसको स्टेप बाय स्टेप चलिए हम इसको स्टेप बाय स्टेप खोलते हैं और इसका हेड ओवरऑल करते हैं। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं, मैं एक बार इसका इंजेक्टर का, ये पकड़िए फ़ोन, इधर आ जा। मैं इसका इंजेक्टर का करंट चेक करूँगा। सिलेंडर भी इंजेक्टर काम कर रहा है सही से, और ये वाला सिलेंडर नहीं काम कर रहा है ना, कम कर रहा है, बहुत कम। और ये वाला, ये भी थोड़ा बहुत फ़र्क इसमें पड़ रहा है। तो अभी ये कंफर्म है कि हमारा जो अभी ये कंफर्म हो चुका है, जो हमारा इंजेक्टर है इसमें करंट प्रॉपर तरीके से आ रहा है। एक बार मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। मैं आपको कंफर्म कराने के लिए ये बल्ब का इस्तेमाल करूँगा। ये पार्किंग बल्ब है, आपको फाइनल कराने के लिए कि इसमें करंट आ रहा है नहीं आ रहा है। देख सकते हैं
दिखा था, ये देख रहे हो ना बल्ब ब्लिंक कर रहा है। और नज़दीक से दिखा, कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए लोगों को। तो प्रॉपरली इसमें करंट आ रहा है और देखिए कंडीशन वैसी की वैसी है, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। देखिए देखिए बस कंडीशन वैसी की वैसी है। अब तीसरे नंबर में भी चेक करते हैं, इसमें तो प्रॉपर तरीके से सिलेंडर काम भी कर रहा है। ये यहाँ देख सकते हैं। तो अभी हम इसका हेड खोलेंगे फाइनली। इसका हेड खोलते हैं और उसे करते हैं गाड़ी को प्रॉपर तरीके से। ठीक है भाई, बंद कर दीजिए। तो भैया अभी हम ना इसके टैपेट चेक करने वाले हैं और मैंने ये 20 नंबर का गेज लिया हुआ है और फिलर गेज से मैं इसका टैपेट जो है लब्बाड़ी मतलब टैपेट चेक करूँगा क्या कौन कौन से बाल इसके टाइट हैं। तो आइए देखते हैं। पहले फर्स्ट नंबर, ये थोड़ा टाइट है, इसको देखेंगे। ये बहुत उससे ज़्यादा लूज है, दिखाओ पास में। ये देख रहे हो ना, ये तो बिल्कुल लूज है। और देखिए इधर देखेंगे, देखिए कितना टाइट है, देखिए। और अभी हम ये वाला बाल जो पोजीशन पे आएगा उसे हम चेक करेंगे, देख सकते हैं। देखिए ये गेज मैंने 20 का लिया हुआ है, बिल्कुल भी नहीं जा रहा। देखिए अटक गया, देखिए अटक रहा है ना ये। अभी मैं इसका लास्ट वाला, देखिए ये इसमें जा रहा है, ये देखिए इसमें ये जा रहा है, ये देखिए। तो इसके जो बाल हैं, जो हमें शक था, इसके जो बाल हैं वो कटे हुए हैं, जिसकी वजह से ना मतलब उनकी सीटें कट गई हैं, जिसकी वजह से बाल बैठ गया और ये टैपिट हो गई है टाइट। ये देखिए, देख रहे हो ना, बिल्कुल भी नहीं घुस रहा है। अभी दूसरी तरफ से घुमाओ, इंजन घुमाओ। अभी हमने ये पहला कर लिया है, उधर से तीसरा कर लिया है। अभी हम एक एक करके सारे ही बाल हम चेक करने वाले हैं इसके। घुमाओ, क्योंकि ये डाउट भी ये जो है वो क्लियर करना ज़रूरी है। बस तो अभी हम एग्जस्ट की तरफ से दूसरे वाले को चेक करेंगे। देखिए ये बिल्कुल फ्री है और देखिए ये वाला टाइट है, देख रहे हैं, देखिए ये वाला टाइट और देखिए ये वाला फ्री है। ठीक है, ये दूसरे नंबर के में भी फॉल्ट है एग्जस्ट की तरफ से। दूसरे नंबर का जो बाल है एग्जस्ट की तरफ से, उसमें ये तीसरे नंबर का बाल फॉल्टी है, इसमें 5 नंबर का बाल फॉल्टी है। और इधर देखते हैं, एकदम परफेक्ट है, देखिए देख रहे हो ना। और ये भी सही है। घुमाओ। अब इसका हमें ये दूसरे का इंटेक की तरफ से, पहले का एग्जस्ट की तरफ से चेक करना है। घुमाओ, बस ये वाला भी सही है, यहाँ देख सकते हैं। ये वाला भी ठीक है और देखिए ये वाला भी फ्री है बिल्कुल। इसमें फर्स्ट में देखेंगे, ये भी फ्री है एग्जस्ट की तरफ से, ये भी फ्री है। इसका मतलब ये बाल टाइट हैं, 1 3 वाला, दूसरे नंबर वाला और ये तीसरे नंबर वाला, और इधर से ये वाला। तो फाइनली हम इसका जो हेड है वो हम क्लियर हो चुके हैं कि इसका अब जो बाल का सीट है वो कट गया है, जिसकी वजह से बाल ऊपर की तरफ आ गया है। तो अभी हम इसका जो हेड है वो खोलेंगे, फाइनल हो चुका है। इसका हेड खोलेंगे और अभी देखते हैं। तो फाइनली इसके अंदर ये माल है, मतलब मिट्टी है जो इसमें रहती है, किसी ने तोड़ा नहीं है। ये बहुत खुशी की बात है और अच्छी बात है। तो हम इसको भी साइड में रख देते हैं। बहुत से लोग इसमें से मिट्टी निकाल लेते हैं तोड़ करके ना, लेकिन ये गाड़ी के साउंड को ख़राब कर देता है। लोग अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी करते हैं, लेकिन
सबसे अच्छी बात तो यह है कि किसी ने तोड़ा नहीं है। फर्स्ट बार इसका हेड खुल रहा है इस गाड़ी का। देखिए दिखाता हूँ कैसे पहचान करते हैं। देखिए ये जो बॉन्ड है ना, ये जो बॉन्ड लगी हुई है, यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए। और यहाँ पे देखिए, ये केवल कंपनी ही इस बॉन्ड को यूज करती है, देख सकते हैं। और ये फर्स्ट बार इसका हेड खुल रहा है इस गाड़ी का। अभी लड़के भी लगे हुए हैं इसका चेम्बर खोलने के लिए। ये लगा हुआ है नीचे एक। ये बात, आ जाओ, ले आओ, इधर रखो यहाँ। ये बात, रख दे बाड़ी, इधर रख दो। चेक करा दें कौन कौन सा हेड फॉल्टी है वो सिलेंडर। ओहो, तो गाइस यहाँ देख सकते हैं, देख रहे हो ना दूसरा वाला। मैंने क्या बोला था कि दूसरे वाले में प्रॉब्लम है। देखिए हेड का जो बाल है कैसे फटा हुआ निकला है। भाई ये फटा कैसे, इसको भी चेक करना पड़ेगा। गैसकेट हटाओ। देखिए सिलेंडर, ये वाला तो थोड़ा सिलेंडर काम कर रहा है, लेकिन इसके हेड के जो बाल हैं ये वीक ही हैं। इसका भी सीट, और ये सबसे मेन पंगा देखो यहाँ पे ना, ये तो फाइनली। लेकिन हुआ कैसे, इसका फॉल्ट भी देखना ज़रूरी है। क्या कुछ यहाँ अड़ा है या कुछ लगा है, ये फटा कैसे। तो फाइनली इसका हेड को हम खराद के ऊपर भेजेंगे, एक बार वहाँ देखते हैं। फॉल्ट तो उसको मिल गया है, देख सकते हैं गाइस। ये हेड का बाल का कंडीशन देखिए, इनटेक वाला है वो, सॉरी एग्जस्ट वाला है इसका। देखिए कंडीशन कितनी बुरी तरीके से फट गया है। ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन हुआ क्यों है, समस्या क्या है। मैं इसका ब्लॉक पे से देखता हूँ। तो गाइस यहाँ भी देख सकते हैं दूसरे सिलेंडर जो है ना, देखिए ऑयली हो रहा है ना। ये गाड़ी ऑयल भी उठा रही है, यहाँ देख सकते हैं। ये वाला सिलेंडर पहले नंबर का और दूसरे नंबर का सिलेंडर, तीसरे नंबर का सिलेंडर बिल्कुल सूखा हुआ है। और देखिए दूसरे वाले पिस्टन को देखोगे ना कैसे आला हो रखा है। ये गाड़ी ऑयल भी चाट रही है, देख रहे हो। ऐसा केस मैं पहली बार देख रहा हूँ, देख सकते हो ना, बाल ही पूरा फट गया है। हो सकता है थोड़ा बहुत जो बाल है इसमें कोई बार वगैरह हो, जिस वजह से चटका है पूरी तरह से, देख रहे हो ना। ये धीरे धीरे करके चटक गया है। बाकी तो सभी बाल ठीक हैं, इसमें कुछ ऐसा भी नहीं है कि उल्टा सीधा कंप्रेशन हुआ हो। फाइनली इसका हम बाल निकालते हैं और इसे खराद के लिए भेजते हैं। पूरा इसका हेड का बाल, गाइड, सीट और सील, ये पूरा काम हम पूरा ओवरऑल का हेड का इसका पूरा काम कराएंगे। तो गाइस फाइनली हमने हेड का काम करा दिया है। इसका फेस, बाल, गाइड, सील, सीट, पूरा इसका काम करा दिया, देख सकते हैं। और अभी हम इसका हेड जो है फाइनली काम इसका पूरा हो गया है। तो हमारी जो गाड़ी है एकदम परफेक्ट हो जाएगी। और जो प्रॉब्लम पहले उसमें आ रही थी हंटिंग की, वो प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। गाड़ी हो जाएगी अपनी एकदम बेहतरीन। क्योंकि ये जो हेड के बाल है ना, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए। अगर इनका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं होगा, क्योंकि अगर कंप्रेसर चैम्बर में से कंप्रेसर वीक होगा तो गाड़ी के अंदर मिसफायर की प्रॉब्लम आएगी। और इसका रीज़न है हेड। अगर हम हेड का काम अच्छे तरीके से और सही ढंग से करा देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर हम हेड का काम अच्छे ढंग से करा देते हैं खराद का,
तो हमारी गाड़ी हो जाएगी एकदम परफेक्ट। तो इसको फिट करेंगे आज। तो गाइस फाइनली हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है और अभी हम आपको इसका साउंड चेक करा देते हैं। साउंड भी सुन लीजिए आप। ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, इसका साउंड देखिए। तो गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें, फॉलो और शेयर कर लें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो थैंक यू, फिर मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ।